हेलो पेरेंट्स, टीचर्स एंड ट्यूटर्स, वेलकम बैक टू द चैनल। आज हम रेन ड्रॉप्स इंग्लिश टेक्स्ट बुक के चैप्टर 6 एनिमल एंड बर्ड्स को पढ़ेंगे। इस वीडियो में चैप्टर में दिए गए सभी वर्ड्स की करेक्ट प्रोनाउंसिएशन और उनके सिंपल मीनिंग को समझेंगे। इसके साथ ही एनसीईआरटी की पूरी प्रैक्टिस एक्सरसाइज स्टेप बाय स्टेप करेंगे और चैप्टर से रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा वर्कशीट और एक्टिविटीज़ भी सॉल्व करेंगे। तो बिना किसी देरी के चलिए स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर। तो ये है एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर 6। चैप्टर का नेम है एनिमल्स एंड बर्ड्स। यहाँ पर इस पेज पर ये पिक्चर्स दी हुई हैं। यहाँ पर 9 पिक्चर दी हुई हैं और 9 ही वर्ड्स दिए हुए हैं। 9 बर्ड्स और एनिमल्स दिए हुए हैं और यहाँ पर फिर नीचे 2 क्वेश्चन दिए हुए हैं। इनको हमें सोल्व करना है। मीन्स यहाँ पे पूछा गया कौन से एनिमल्स हैं इनमें से और कौन से बर्ड्स हैं। फिर नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। नेक्स्ट पेज यहाँ पे हमें मैचिंग करनी है पिक्चर्स की। यहाँ पे वर्ड्स दिए हुए उनको मैच करना है इनके वर्ड्स के साथ। फिर इसमें 3rd पेज आता है, ये इसका लास्ट पेज है चैप्टर का। यहाँ पर हमें एनिमल्स लिखने हैं जो अभी हम पढ़ेंगे इसमें, और फिर बर्ड्स लिखना है। इस तरह ये चैप्टर है। फिर नीचे ट्रेस द लेटर्स हैं और लास्ट पेज पर ही इसमें टू द टीचर के लिए ये इंस्ट्रक्शन है। इस तरह ये कंप्लीट चैप्टर है। तो चलिए अब इसे हम अपने नोट से कवर करते हैं। तो सबसे पहले अब हम देखेंगे ये पिक्चर वाली ये 9 वर्ड्स। फर्स्ट पेज को कवर करेंगे, उसके बाद ये 2 क्वेश्चन कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर है नेम्स ऑफ एनिमल एंड बर्ड्स। जो अभी हमने 9 नेम्स देखे थे ना, वो 9 नेम्स ये रहे। फर्स्ट पेज को अब हम कवर करने वाले हैं। उसमें सबसे ऊपर लिखा हुआ था लुक एट दीज पिक्चर्स। तो यहाँ पे लिखा हुआ था लुक एट दीज पिक्चर्स, मीन्स कौन सी पिक्चर, जो यहाँ पे 9 पिक्चर दी हुई थी इनको। तो लुक एट दीज पिक्चर्स मीन्स इन तस्वीरों को देखो जो ये नीचे 9 दी गई हैं। तो बच्चों को इनको दिखाना है इनमें से कौन से बर्ड्स हैं और कौन से एनिमल्स हैं। बर्ड्स का मीन्स होता है पक्षी कौन से हैं, और एनिमल्स मीन्स पशु कौन से हैं जो नीचे धरती पर चलते हैं। इनको मैंने डिफरेंस आगे अच्छे से बताया। अब हम देखते हैं, पहले इनकी प्रोनाउंसिएशन देख लेते हैं यहाँ पे, फिर मीनिंग देख लेते हैं। जैसे अ डॉग, तो इसका मीनिंग क्या हुआ, एक कुत्ता। रेट मीन्स एक चूहा। तो यहाँ पर ये पिक्चर्स हैं और इसकी एनसीईआरटी में भी पिक्चर्स दी हुई हैं, वहाँ से आप बच्चों को दिखाकर बोल सकती हैं। डक मीन्स एक बत्तख। स्पैरो मीन्स एक गोरैया जो है चिड़िया। फिर नेक्स्ट है हैन एक मुर्गी। फिर 6 है, इसमें 6 इमेज पर दिया हुआ है कैट मीन्स एक बिल्ली। डोंकी मीन्स एक गधा। फिर नेक्स्ट है क्रो, ये इसकी प्रोनाउंसिएशन है। और ये क्या हो गया, फिर एक कोआ। फ्रॉग मीन्स एक मेंढक। इस तरह ये हमने इसकी प्रोनाउंसिएशन और मीनिंग देख लिया। मीन्स डॉग मीन्स होता है एक कुत्ता, रैट मीन्स एक चूहा, डक मीन्स एक बत्तख, फिर स्पैरो मीन्स एक गोरैया चिड़िया, फिर हैन मीन्स एक मुर्गी, अ कैट मीन्स एक बिल्ली, और डोंकी मीन्स एक गधा। फिर नेक्स्ट है क्रो मीन्स एक कोआ, और अ फ्रॉग मीन्स एक मेंढक। इस तरह ये हमारी 9 वर्ड्स कंप्लीट होते हैं। अब देखते हैं उसके नीचे जो 2 क्वेश्चन दिए हुए थे उनको रीड करते हैं। अब वहाँ पर जो 2 क्वेश्चन दिए हुए थे इनको रीड करते हैं, इनको देखते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 था विच ऑफ दीज आर एनिमल्स, पॉइंट देम आउट। तो यहाँ पर मैंने इस क्वेश्चन की प्रोनाउंसिएशन दी हुई है, देन मीनिंग दिया हुआ है और इसको एक्सप्लेन किया हुआ है। मीन्स आप बच्चों से इस क्वेश्चन को किस तरह पुटअप कर सकती हैं। तो यहाँ पर जैसे विच ऑफ दीज आर एनिमल्स, पॉइंट देम आउट। फिर जैसे इसका मीनिंग क्या हुआ कि क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, इनमें से कौन से जानवर है। मीन्स भी जो हमने 9 पिक्चर्स देखी, 9 एनिमल्स के नेम देखे, और तो उनमें से कौन से जानवर है, दैट मीन्स कौन से एनिमल्स हैं उनकी तरफ इशारा करो। दैट मीन्स उंगली से बताओ। पॉइंट देम मीन्स उन्हें वहाँ पर जो पिक्चर्स दी हुई हैं बच्चों को क्या करना है, वहाँ पर उनको उंगली से बताना है कि ये वाला एनिमल्स है, ये वाली बर्ड्स है, ये वाला एनिमल्स है। ऐसे पिक्चर को पॉइंट आउट करना है। तो यहाँ पर जैसे बच्चों से कैसे बोल सकती हैं आप, कैसे समझा सकती हैं क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। इस सवाल में बच्चों को उन जीवों को पहचानना है जिनके पास उड़ने के लिए पंख नहीं होते और ना ही चोंच होती है। मीन्स हमें एनिमल्स कौन से होते हैं, एनिमल्स वो होते हैं जिनके पास ना ही तो विंग्स होते हैं, विंग्स का मीनिंग होता है पंख, और ना ही क्या होती है चोंच, दैट मीन्स बीक, ना ही उनके पास कोई बीक होती है। जिनके पास विंग्स नहीं होते, जिनके पास बीक नहीं होती, वो होते हैं हमारे एनिमल्स। बच्चे से कहें कि वह इन
पांचों तस्वीरों पर अपनी उंगली रखे। मीन्स ये क्या है, इसके आंसर्स हैं। जैसे उन जो 9 पिक्चर्स थी उनके अंदर 5 एनिमल्स हैं हमारे। कौन से? एक तो डॉग, एक रैट, कैट, डोंकी और फ्रॉग। तो अब बच्चों को क्या बोलना है, जैसे उनको बता देंगे कि ये वाला एनिमल है, तो बच्चे क्या करेंगे यहाँ पर पॉइंट देम आउट, मीन्स पॉइंट करेंगे, इनको उंगली से बताएंगे कि कौन से। रैट क्या हो गया? एनिमल। कैट क्या हो गया? एनिमल। डोंकी क्या है? एक एनिमल। फ्रॉग क्या है? एनिमल। तो ये एनिमल आप इनको ऐसे भी बोल सकती हैं, जैसे कि जैसे डॉग को क्या पंख, विंग्स नहीं है डॉग के पास, ना ही इसके पास बीक है, तो इसके पास क्या है? माउथ है। फिर यहाँ पे रैट के पास भी बीक नहीं है और ना ही विंग्स हैं, ना ही कैट के पास। इस तरह जिनके पास विंग्स नहीं होते और जिनके पास बीक नहीं होती वो क्या होते हैं? हमारे एनिमल्स। इस तरह आप बच्चों को डिफ्रेंशिएट करने में हेल्प कर सकती हैं बर्ड्स और एनिमल्स में। तो इसके यहाँ पे आंसर थे उन 9 पिक्चर्स में से, 9 वर्ड्स में से 5 क्या थे? हमारे एनिमल्स थे। अब कितने बचते हैं? 4। तो जो 4 बाकी बचे हैं वे सब क्या हैं? बर्ड्स। तो अब सेकंड क्वेश्चन पूछा हुआ है, विच ऑफ दीज आर बर्ड्स, पॉइंट देम आउट। विच ऑफ दीज आर बर्ड्स, पॉइंट देम आउट। इनमें से कौन से पक्षी हैं? मीन्स उन 9 में से 5 तो हमारे एनिमल्स हो गए, अब जो 4 बचेंगे वो हमारे बर्ड्स हो जाएंगे। तो उनकी तरफ इशारा करो, मीन्स उनको पॉइंट आउट करो, उन पे उंगली रखकर बच्चे उनको बताएं कि इनमें से ये बर्ड्स है। जैसे डक क्या है? एक बर्ड्स है। स्पैरो क्या है? एक बर्ड्स है। हैन एक बर्ड्स है और क्रो एक बर्ड्स है। तो ऐसे बच्चा क्या करेगा? फिर इसको पॉइंट करेगा। तो यहाँ पे अब हम इसका जो इसको जो आप क्वेश्चन को कैसे बच्चों को समझाकर पूछ सकते हो, जैसे इस सवाल में बच्चों को उन जीवों को ढूंढना है जिनके पास 2 पैर, उड़ने के लिए पंख होते हैं। पैर तो ज़्यादा सबके पास ही होते हैं, मीन्स ज़्यादातर इनके पास क्या होते हैं? 2 पैर होते हैं। जैसे जो एनिमल्स हैं उनके पास कभी कभी 4 पैर्स भी होते हैं, बट जो बर्ड्स होते हैं 2 पैर होते हैं। बट बच्चे कन्फ्यूज ना हो तो आप इसको स्किप कर सकती हैं। उसके बाद जिनके पास विंग्स होते हैं और खाने के लिए बीक होती है, मीन्स जिनके पास चोंच होती है और जिनके पास पंख होते हैं वो क्या होते हैं? हमारे बर्ड्स होते हैं। तो बच्चे से कहें कि वे इन चारों तस्वीरों पर अपनी उंगली रखकर दिखाए, मीन्स इनको पॉइंट आउट करें। तो जैसे अब हमारे 4 कौन कौन से बचे? एक तो डक क्या है? एक बर्ड्स है। स्पैरो भी बर्ड्स है, हैन भी बर्ड्स है और क्रो भी बर्ड्स है। ऐसे बच्चे इनको यहाँ पे उन पिक्चर्स में से फाइंड आउट करेगा। तो इसके आंसर्स भी यही हो गए, डक, स्पैरो, हैन और क्रो। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये 4 है और इस एनिमल्स कौन से हैं? 5 हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर में ये 5 एनिमल्स के नेम आ जाएंगे। इस तरह ये पेज हमारा कंप्लीट होता है। हमारा पेज नंबर 6 कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एनिमल्स और बर्ड्स के 9 ये देख ली हैं। जैसे इसमें फर्स्ट हमें डॉग है, फिर रैट है, डक है। इस तरह हमने ये सारे कंप्लीट कर लिए हैं। फिर नीचे जो 2 क्वेश्चंस दिए हुए थे इनको हमने रीड आउट कर लिया है। फिर इस तरह हमारा ये पेज कंप्लीट हो गया। फिर नेक्स्ट पेज पर दी हुई है मैच द पिक्चर विद वर्ड्स। तो यहाँ पर ना कुछ एक्स्ट्रा वर्ड्स भी दिए हुए हैं, मीन्स वहाँ पर जो 9 पिक्चर्स देखी हैं उनके अलावा भी कुछ और एनिमल और बर्ड्स के नेम यहाँ पर दिए हुए हैं। जैसे हमने वहाँ पर रीड कर लिया था, जैसे स्पैरो हमने पढ़ लिया था अभी पीछे पर, बट हॉर्स वहाँ पर मेंशन नहीं है और एक ये स्वान मेंशन नहीं है। कैट हमने वहाँ पे पढ़ लिया, फिर एक बफेलो वर्ड एक्स्ट्रा ऐड हुआ है यहाँ पर। तो पहले इन वर्ड्स को देख लेते हैं, इनकी प्रोनाउंसिएशन और इनका मीनिंग देख लेते हैं, फिर इस वर्कशीट को कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे एनिमल्स और बर्ड्स के नेम दिए हुए हैं और इनको कैटेगराइज किया हुआ है। यहाँ पे नेम्स ऑफ बर्ड्स हैं और ऊपर दिए हुए हैं नेम्स ऑफ एनिमल्स। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। डॉग मीन्स कुत्ता, रैट मीन्स चूहा, कैट मीन्स बिल्ली। यहाँ पे मैंने इसकी प्रोनाउंसिएशन और मीनिंग बता दिया है। डोंकी मीन्स होता है गधा। फ्रॉग मीन्स मेंढक। ये हॉर्स और बफेलो ये न्यू वर्ड हैं जो सेकंड पेज पर दिए हुए थे, जहाँ अभी हम देख के आए। तो हॉर्स मीन्स घोड़ा, बफेलो मीन्स भैंस। तो इस तरह ये हमारे एनिमल्स नेम कंप्लीट होते हैं। फिर नेम्स ऑफ बर्ड, तो यहाँ पे हमने डक देख लिया था। डक मीन्स बत्तख, स्पैरो मीन्स गौरैया चिड़िया होती है एक। हैन मीन्स मुर्गी, क्रो मीन्स कौआ और स्वान मीन्स हंस। तो वहाँ पर एक ये एक्स्ट्रा वर्ड था वो भी मैंने यहीं पे लिख दिया। मीन्स इस चैप्टर में जितने भी एनिमल्स और बर्ड्स के नेम थे वो मैंने इस पेज पर यहाँ पे मेंशन कर दिए हैं। चलिए इस वर्कशीट को कंप्लीट करते हैं। अब हमने इसके वर्ड और मीनिंग सब देख ली हैं, प्रोनाउंसिएशन वगैरह। तो अब हम करते हैं इस वर्कशीट को। इसमें क्या करना है? मैच द पिक्चर्स विद वर्ड्स। मीन्स यहाँ पे क्या है? पिक्चर्स दी हुई हैं और इनको इनके वर्ड्स के साथ मैच करना है। जैसे फर्स्ट में दिया हुआ है स्पैरो, फर्स्ट में दिया हुआ है बफेलो, तो पिक्चर्स को मैच करना है। बफेलो देखनी हमें कहाँ पे? सबसे नीचे, तो यहाँ पे आ जाएगा ये यहाँ। फिर नेक्स्ट है बफेलो आ जाएगी ये यहाँ पर। फिर नेक्स्ट है
वो फिर सेकंड है स्वान। स्वान कहाँ पर है? स्वान है ये, तो यहाँ पे आ जाएगा स्वान। फिर नेक्स्ट है थर्ड हॉर्स, तो हॉर्स को मैच कर देंगे हम यहाँ पर। फिर नेक्स्ट वर्कशीट में इसमें है स्पैरो। स्पैरो मीन्स चिड़िया थी, तो स्पैरो कहाँ पर है? वो सबसे ऊपर है, तो ये यहाँ पर आ जाएगा। फिर स्पैरो, ये स्पैरो से मैच हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है कैट, तो कैट आ जाएगी यहाँ पर। तो इस तरह ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। नेक्स्ट वर्कशीट देखते हैं। नेक्स्ट वर्कशीट है, यहाँ पे पॉइंट नंबर 2 में दिया हुआ है से द नेम्स ऑफ एनिमल्स एंड बर्ड्स। तो यहाँ पे हमें एनिमल्स के नेम लिखने हैं और फिर बर्ड्स के नेम लिखने हैं। तो यहाँ पर दिए हुए हैं 1 2 3 4 और 5। फिर 1 2 3 4 और 5 जो भी हम रीड आउट करके आए हैं वे हमें यहाँ पर लिखने हैं। जो भी हमने यहाँ से रीड आउट किया एनिमल्स और बर्ड्स, वो नेम हमें यहाँ पे मेंशन करने हैं। तो चलिए इनको कंप्लीट करते हैं। यहाँ पे फर्स्ट आ जाएगा डॉग, फिर नेक्स्ट आ जाएगा यहाँ पे रैट, और यहाँ पे आ जाएगी और कैट, फिर डोंकी। जो हमने अभी ऊपर पढ़ के आए हुए हैं वो यहाँ पर मेंशन करने हैं, यहाँ पे कैटेगराइज कर दिया गया है। फिर यहाँ पे आ जाएगा फिर नेक्स्ट फ्रॉग, FROG फ्रॉग। फिर यहाँ पे अब हमें बर्ड्स नेम मेंशन करने हैं। तो जैसे यहाँ पे आ जाएगा फर्स्ट डक, DUCK डक, फिर एक स्पैरो, SPARROW। स्पैरो के बाद फिर हम यहाँ पे हैन लिख सकते हैं, HEN। फिर एक क्रो, CROW, और एक था हमने पढ़ा था स्वान, SWAN। इस तरह ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। फिर नेक्स्ट देखते हैं पॉइंट नंबर 3 में क्या है कि ट्रेस दीज लेटर्स। तो इनको क्या करना है? यहाँ पे ट्रेस करना है। ये वर्कशीट मैं पीछे करवा चुकी हूँ, जहाँ पर मैंने A से लेके Z तक के सभी ट्रेसिंग वर्कशीट दी हुई हैं। आप वहाँ से जाकर बच्चों को इन्हें कंप्लीट करवा सकती हैं अगर वर्कशीट प्रैक्टिस चाहिए तो, और यहाँ पर बच्चे इसको कंप्लीट कर लेंगे बुक में। फिर नीचे हमें दिया हुआ है टू द टीचर के लिए पॉइंट, तो इसको हम अपने नोट से कवर करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको रीड करना। टू द टीचर, टू द टीचर, टीचर के लिए मीन्स ये, या फिर पेरेंट्स के लिए। ये तो बुक में टीचर के लिए है, बट इसको पेरेंट्स भी फॉलो कर सकते हैं। जैसे इसमें बताया गया है कि ये बुक में दिया गया है एक स्पेशल नोट है जो टीचर या फिर बच्चों को पढ़ाने वाले व्यक्ति को गाइड करता है। मीन्स या तो ये अगर कोई पेरेंट्स पढ़ा रहा है तो वो भी कर सकता है इसको यूज़, और जो कोई अगर ट्यूटर्स है तो वो भी इसको यूज़ कर सकता है। बट ये बुक में तो टीचर के लिए ही दिया हुआ है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है आस्क दी चिल्ड्रन। तो इसमें बताया गया है टू द टीचर के अंदर कि क्या करना है। आस्क द चिल्ड्रन टू से द नेम्स ऑफ बर्ड्स एंड एनिमल्स दैट दे नो। तो इसमें आस्क द चिल्ड्रन टू से द नेम्स ऑफ बर्ड्स एंड एनिमल्स दैट दे नो। तो बच्चों से क्या करवाना है? उन जानवर और पक्षियों के नाम बोलने के लिए कहना है जिन्हें वे जानते हैं। मीन्स अब हम इनको रीड करवाने के बाद टीचर क्या बच्चों से क्या पूछ सकते हैं कि आप उनके नाम बताओ जो जो आप जानते हो, जो जो आपने कहीं पे देखा हो। तो ऐसे बच्चों से पूछ सकते हैं कि आप बताओ कि आपको कौन से पक्षी आपने देखे हैं, आपको उनको किसके नाम आपको पता है, इस तरह पूछ सकते हैं। जैसे टीचर को थोड़ा एक्सप्लेनेशन इसमें बताई गई है कि बच्चों से कैसे इस चीज़ को आप पूछ सकते हैं। टीचर को बच्चों से सीधे बातचीत करनी चाहिए ताकि बच्चे खुद सोचें और इन जीवों के नाम बताएं जो उन्होंने अपने घर के आसपास या फिर कहीं टीवी पर, फ़ोन पर, कहीं पर भी अगर देखे हैं या फिर कहीं पिक्चर्स में देखे हुए हैं, जैसे बुक की पिक्चर्स में देखे हुए हैं, तो उनके नाम पूछ सकती हैं टीचर। जैसे एग्जाम्पल के थ्रू जैसे टीचर क्लास में पूछ सकती हैं बच्चों आपने अपने घर के बाहर आज कौन कौन से जानवर या फिर कोई चिड़िया देखी, दैट मीन्स कोई एनिमल देखा हो या कोई फिर बर्ड्स देखे हो, तो उनके नाम। तो बच्चा जवाब दे सकता है। जैसे बच्चा क्या कह सकता है कि गाय देखी मैंने अपने वहाँ पर, तो वो एनिमल है। तितली देखी जो क्या है एक बर्ड्स है। तोता देखा वो क्या है पैरट क्या है एक बर्ड्स हैं। तो इस तरह ये बच्चों से टीचर पूछ सकती हैं। फिर नेक्स्ट में कहा है इसी के अंदर ये पॉइंट है फर्स्ट के अंदर ही, इसमें 2 पॉइंट में टीचर को इंस्ट्रक्शन दी हुई। जैसे राइट डाउन द नेम्स ऑफ बर्ड्स एंड एनिमल्स इन सेपरेट बॉक्सेस ऑन द ब्लैक बोर्ड एज शोन अबाउ। मीन्स इसकी प्रोनाउंसिएशन आप देख सकते हैं, राइट डाउन द नेम्स ऑफ बर्ड्स एंड एनिमल्स इन सेपरेट बॉक्सेस ऑन द ब्लैक बोर्ड एज शोन अबाउ।
मीन्स यहाँ पे क्या है कि टीचर क्या कर सकती हैं, ब्लैक बोर्ड पर जानवरों और पक्षियों दैट मीन्स एनिमल्स और बर्ड्स के नामों को अलग अलग बॉक्स, जैसे एक बॉक्स बना सकती हैं एनिमल्स का और एक बॉक्स बना सकती हैं बर्ड्स का, को बॉक्स में लिखें जैसे कि ऊपर दिखाया गया है। जैसे ये यहाँ पे आप देख सकती हैं बर्ड्स और एनिमल्स का एक वो बना दे बॉक्स, तो जो एनिमल्स होंगे वो आप यहाँ पे लिख सकती हैं और जो बर्ड्स होंगे वो यहाँ पर लिखे जाएंगे। तो जब बच्चे नाम बताएंगे तो वो यहाँ पर लिखते जाना है। तो टीचर को ब्लैक बोर्ड पर दो अलग कॉलम या फिर बॉक्स बनाएं, जैसे एक एनिमल्स के लिए और दूसरा बर्ड्स के लिए। इससे बच्चों को दोनों के बीच अंतर दैट मीन्स डिफ्रेंशिएट करने में उनकी हेल्प होगी। मीन्स अब बच्चे क्या करेंगे, उस चीज़ को डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे। जैसे एग्जांपल, ब्लैक बोर्ड पर एक तरफ एनिमल का बॉक्स बनाकर नीचे काऊ लायन लिख दे और दूसरी तरफ बर्ड्स का बॉक्स बनाकर पैरट और पिकअप लिख दे। मीन्स जो यहाँ पे वर्ड्स दिए हैं वो वर्ड्स मीन्स जो इस चैप्टर में वर्ड दिए हैं उन वर्ड्स को यहाँ पर लिखकर बच्चों को इसे समझा सकती हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट दिया हुआ है, उसमें कहा है कलरफुल चार्ट्स कैन बी शोन। कलरफुल चार्ट्स कैन बी शोन मीन्स रंग बिरंगे चार्ट्स, तस्वीरें दिखाए जा सकते हैं। मीन्स जैसे क्लास में चार्ट्स होते हैं ना बच्चों की, या फिर जैसे कोई भी इमेज वगैरह दिखाकर भी बच्चों को क्या कर सकती हैं, इन्हें समझा सकती हैं कि ये देखो ये लायन है, ये क्या है, ये एक एनिमल है, और यहाँ पर ये है, ये पिजन है, और ये है तो ये क्या है, ये हमारे बर्ड्स है, ये हमारे एनिमल्स है। इस तरह बच्चों को समझाया जा सकता है। फिर यहाँ पे जैसे कि थोड़ा एक्सप्लेन करें तो बच्चों को सिर्फ नाम रटवाने के बजाय अगर दीवारों पर लगे सुंदर और रंगीन पोस्टर दैट मीन कलरफुल जो पिक्चर्स होती हैं, कलरफुल जो पोस्टर होते हैं या फिर चार्ट्स होते हैं उन वे दिखाए जाएं, ताकि वे खेल खेल में जल्दी उसको सीख ले। मीन्स जल्दी सीख लेते हैं ना बच्चे। जैसे कोई चीज़ अगर देखेंगे तो वो चीज़ें क्या होती हैं, बच्चों को लाइफ टाइम तक या फिर काफ़ी टाइम तक याद रखने में उनको हेल्प होती है उस चीज़ को। जैसे एग्जाम्पल, क्लासरूम की दीवार पर टंगा हुआ वह बड़ा सा पोस्टर जिसमें शेर, चीता, कबूतर, तोते की रंगीन तस्वीरें बनी होती हैं। तो इस तरह बच्चों को आप दिखाकर ये समझा सकती हैं। जैसे उनसे बच्चों से क्या करवाना है, नेम्स ऑफ द बर्ड पूछ सकती है कि आपने कौन कौन से अपने आसपास देखे। फिर उनको क्या कर सकती है, एक सेपरेट बॉक्स बनाकर ब्लैक बोर्ड पर बच्चों को दिखा सकती है, उनको डिफ्रेंशिएट करने में हेल्प होगी। और फिर कलरफुल पिक्चर्स के थ्रू या फिर चार्ट्स के थ्रू बच्चों को वो ये एनिमल्स और बर्ड्स नेम लर्न करने में हेल्प कर सकते हैं। ये था टीचर के लिए इंस्ट्रक्शन। चलिए अब वर्कशीट कंप्लीट करते हैं इससे रिलेटेड। तो हमारा चैप्टर नंबर 6 कंप्लीट होता है। इसमें जो प्रैक्टिस एक्सरसाइज दी हुई थी बुक में, एनसीईआरटी बुक में, वो सभी कंप्लीट कर ली हमने। और इनके जो जितने भी नेम्स दिए हुए थे एनिमल्स के और बर्ड्स के, वे सभी हमने सबको रीड कर लिया है। अब हम करते हैं अपनी प्रैक्टिस एक्सरसाइजेस चैप्टर से रिलेटेड और एक्स्ट्रा वर्कशीट। ये वर्कशीट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगी, वहाँ पर आप हमें मैसेज कर सकते हैं इनके रिगार्डिंग, या फिर हमें इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकते हैं, या फिर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में PDF लिखकर कमेंट कर सकते हैं अगर आपको इन वर्कशीट की PDF चाहिए तो चलिए इन वर्कशीट को करना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर नेम मेंशन करना है, देन डेट डाल देनी है। फिर यहाँ पे ये है वर्कशीट 1 और यहाँ पे फिल इन द मिसिंग लेटर्स। तो यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स दिए हुए हैं और उनके अंदर जो एक लेटर मिस है उसको फिल करना है। फिल इन द ब्लैंक स्पेसेस मीन्स जो ब्लैंक स्पेसेस है इनको फिल करना है विद द करेक्ट लेटर। जो यहाँ पे करेक्ट लेटर आएगा उसको फिल कर तो टू कंप्लीट दी वर्ड्स, तो जिससे ये क्या हो जाएगा, पूरा वर्ड कंप्लीट हो जाएगा। जैसे यहाँ पर इस वर्कशीट में मैंने नीचे आंसर्स भी दिए हुए हैं, इनको आप देखकर ये कंप्लीट करवा सकती हैं बच्चों से। और जैसे यहाँ पे फर्स्ट में आ जाएगा DOG, तो ये डॉग आ जाएगा। ये मैंने थोड़ा यहाँ पे स्पेस दिया है ताकि बच्चे इसको दोबारा से रिपीट कर लिख सकें, जैसे DOG। फिर नेक्स्ट है कैट, तो CAT, तो इसको बच्चे यहाँ पे फिर दोबारा पूरे वर्ड को लिखेगा। तो ये उसके बच्चे के लर्न करने में हेल्प करेगी, थोड़ा एक्स्ट्रा उसको प्रैक्टिस हो जाएगी। जैसे HE हैन, तो HEN। फिर RAT, तो यहाँ पे हो जाएगा RAT। तो फिर नेक्स्ट आ जाएगा फ्रॉग, तो यहाँ पे वर्ड मिसिंग है O, और तो ये पूरा वर्ड बन जाएगा FROG, फ्रॉग मीन्स मेंढक। फिर नेक्स्ट है स्वान, SWA, वर्ड मिसिंग था यहाँ पे, तो यहाँ पे आ जाएगा SWAN, तो ये हो जाएगा स्वान। स्वान मीन्स हंस। CROW, तो CROW मीन्स क्रो, क्रो का हो जाएगा कोआ, तो CROW। इस तरह ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। नेक्स्ट वर्कशीट है वर्कशीट 2, तो यहाँ पे नेम मेंशन करना है, देन डेट डाल देनी है। फिर यहाँ पे क्या करना है, नेम दी कैटेगरी। तो यहाँ पे
नेम करना है कि ये किस कैटेगरी से है। मीन्स यहाँ पे हमें एनिमल वर्ड लिखना है या फिर बर्ड लिखना है। मीन्स कौन सी कैटेगरी के, ये एनिमल कैटेगरी के हैं या फिर बर्ड कैटेगरी हैं। नेक्स्ट टू ईच वर्ड मीन्स इनके आगे जो ये ब्लैंक स्पेस दिया है यहाँ पे वर्ड लिखना है, इनकी कैटेगरी लिखनी है। जैसे स्पैरो कौन सी कैटेगरी की है, एनिमल कैटेगरी की है या फिर बर्ड कैटेगरी की है, ये है बर्ड कैटेगरी, तो यहाँ पे मेंशन कर देना है बर्ड, यहाँ पे राइट करना है बर्ड। बफेलो ये आ जाएगा एनिमल, तो एनिमल इसकी कैटेगरी, मीन्स ये क्या है, एक एनिमल है। बफेलो क्या है, एक एनिमल। फिर नेक्स्ट है डक, डक क्या है, एक बर्ड है, तो BIRD, तो यहाँ पे ये बर्ड हो जाएगी। फिर हॉर्स, हॉर्स क्या है, एक एनिमल, ANIMAL, तो इस तरह ये हमारा फोर्थ भी कंप्लीट होता है। नेक्स्ट है हमारी ये हैन, हैन क्या है हमारी बर्ड, तो ये हो जाएगी बर्ड BIRD। फिर डोंकी क्या है, डोंकी एक एनिमल है, तो यहाँ पे आ जाएगा एनिमल, तो ANIMAL। क्रो क्या है, क्रो एक कोआ, दैट मीन्स एक बर्ड है, तो BIRD। और यहाँ पर आप इसके नीचे आंसर्स भी देख सकते हैं इस वर्कशीट से रिलेटेड। तो इस तरह वर्कशीट 2 भी कंप्लीट होती है। नेक्स्ट वर्कशीट है 3, तो यहाँ पर वर्कशीट 3, तो यहाँ पे भी नेम मेंशन करना है, देन डेट डाल देनी है। वर्ड अनस्क्रैम्बल, तो यहाँ पे वर्ड दिए हुए हैं, अनस्क्रैम्बल वर्ड दिए हुए, इनको रीराइट करना है करेक्ट कर जैसे अनस्क्रैम्बल द लेटर्स टू मेक करेक्ट वर्ड, इनका करेक्ट वर्ड बनाना है। जैसे TAC, तो ये बन जाएगा CAT। फिर नेक्स्ट है EHN, तो बच्चे कुछ पिक्चर्स की हेल्प से भी इनको देखकर बता सकते हैं कि ये क्या है, हैन, तो हैन कैसे लिखा जाएगा, HEN। फिर ये क्या है, डॉग, DOG, डॉग। फिर नेक्स्ट है रेट, रेट, तो ये तो रेट ही लिखा हुआ है, RAT, तो ये तो ठीक है। यहाँ पे है हॉर्स, HORSE। फिर ये है फ्रॉग, FROG, फ्रॉग मीन्स मेंढक। फिर नेक्स्ट है स्वान, स्वान मीन्स SWAN, तो ये बन जाएगा। ये यहाँ पे इसके आंसर्स भी दिए हुए हैं। इस तरह ये वर्कशीट भी हमारी कंप्लीट होती है। नेक्स्ट वर्कशीट है 4, तो यहाँ पर वर्कशीट 4 में यहाँ पे नेम मेंशन करना है, यहाँ पर डेट मेंशन करनी है, सर्कल दी ओड वन आउट। यहाँ पे ना 3 तो सेम होंगे और एक डिफरेंट होगा, तो उसको क्या करना है, कैटेगरी में सर्कल कर देना हो। तो जैसे रीड ईच लाइन मीन्स हर लाइन को हमें रीड करना है एंड सर्कल कर देना है उस वर्ड को जो दैट इज डिफरेंट फ्रॉम दी अदर्स, जो क्या है इनसे अलग है। जैसे यहाँ पर क्या होंगे, 3 तो एनिमल हैं और एक बर्ड है, जैसे 3 बर्ड होंगे तो एक एनिमल होगा, तो इस तरह ये ओड वन आउट होगा हर इसमें। तो यहाँ पे डॉग क्या है, एक एनिमल, कैट क्या है, एक एनिमल, रेट एक एनिमल है, क्रो एक बर्ड है, तो सर्कल कौन सा होगा, क्रो, तो ये हो जाएगा यहाँ पे इसका आंसर। फिर नेक्स्ट में है स्पैरो, स्पैरो एक बर्ड है, हैन भी एक बर्ड है, डक भी एक बर्ड है और डोंकी एक एनिमल है, तो सर्कल हमारा क्या होगा यहाँ पर, डोंकी, तो इसका आंसर भी क्या होगा, डोंकी। फिर नेक्स्ट है बफेलो, बफेलो एक एनिमल है, स्वान एक बर्ड है और हॉर्स एक एनिमल है और फ्रॉग भी एक एनिमल है, तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर होगा स्वान। तो यहाँ पे 3 तो एनिमल हैं और एक बर्ड है। फिर नेक्स्ट है 4 में आ जाएगा कैट, कैट एक एनिमल है, डॉग एक एनिमल है और डोंकी भी एनिमल है और स्पैरो एक बर्ड है, तो यहाँ पे आंसर होगा स्पैरो, तो ये वो क्या हो जाएगी, ओड वन आउट। फिर नेक्स्ट है हैन, हैन एक बर्ड है और रेट एक एनिमल है, हॉर्स भी एनिमल है और बफेलो भी एनिमल है, तो यहाँ पे ओड वन आउट क्या होगा, ओड वन आउट होगी हैन। फिर 6 में है यहाँ पे क्रो एक बर्ड है, क्रो एक बर्ड है, फिर स्पैरो भी बर्ड है, स्वान भी एक बर्ड है और फ्रॉग, फ्रॉग एक एनिमल है, तो यहाँ पे ओड वन आउट क्या होगा, वो होगा फ्रॉग। फिर नेक्स्ट है जैसे डक एक बर्ड है और डॉग एक एनिमल है, कैट भी एनिमल है और डोंकी भी एनिमल है, तो यहाँ पे ओड वन आउट क्या होगा, ओड वन आउट हो जाएगा डक। तो यहाँ पे इसके नीचे आंसर भी दिए हुए हैं, आप यहाँ से इसके आंसर्स देख सकते हैं और इस तरह ये वर्कशीट भी कंप्लीट होती है। नेक्स्ट वर्कशीट है 5, तो यहाँ पे क्या करना है, ट्रू एंड और फॉल्स, तो यहाँ पे ट्रू और फॉल्स लिखना है, यहाँ पे नेम मेंशन करना है, देन डेट और फिर इसमें राइट ट्रू और फॉल्स फॉर ईच स्टेटमेंट। यहाँ पे एक स्टेटमेंट दी हुई है, यहाँ पे हमें बताना है ये ट्रू है स्टेटमेंट है या फिर फॉल्स स्टेटमेंट है। तो यहाँ पे अ कैट इज़ अ बर्ड, तो कैट क्या एक बर्ड है, हाँ,
कैट एक बर्ड है? नहीं, तो ये आ जाएगा फॉल्स। कैट एक एनिमल है। अ क्रो हैज़ विंग्स, क्या कौवे के पंख होते हैं? हाँ होते हैं, तो वो फिर बर्ड भी है और पंख भी होते हैं, तो ये हो जाएगा ट्रू, सॉरी ट्रू हो जाएगा ये। फिर नेक्स्ट है अ हॉर्स कैन फ्लाई, क्या एक घोड़ा उड़ सकता है? नहीं, तो यहाँ पे आ जाएगा फॉल्स। फिर अ डक हैज़ अ बीक, क्या एक बत्तख के पास चोंच होती है? हाँ बीक होती है, तो ये आ जाएगा ट्रू। अ डोंकी इज एन एनिमल, क्या एक जो डोंकी है वो एनिमल है? हाँ, तो ये आ जाएगा ट्रू। फिर स्पैरो हैज़ 4 लेग्स, स्पैरो के क्या 4 पैर होते हैं? नहीं, उसके कितने होते हैं? 2, 1 और 2, तो ये आ जाएगा ट्रू। तो अ फ्रॉग इज अ बर्ड, फ्रॉग एक एनिमल है, तो ये आ जाएगा फॉल्स। यहाँ पर इसके आप आंसर्स भी देख सकती हैं। तो इस तरह ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। नेक्स्ट वर्कशीट है वर्कशीट 1। ये वर्कशीट मैं टेलीग्राम चैनल पर और व्हाट्सएप चैनल पर डाल दूंगी इसकी पीडीएफ, आप वहां से जाकर इसको डाउनलोड कर कर बच्चों को दे सकती हैं प्रिंट आउट कर कर, ताकि बच्चे इस चैप्टर से रिलेटेड प्रैक्टिस एक्सरसाइज कर पाएँ। तो यहाँ पर ये 3 सेक्शन में है, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी, और नीचे इसके आंसर्स दिए हुए हैं। तो चलिए इसको कंप्लीट करते हैं। यहाँ पर है नेम, यहाँ पर है डेट मेंशन करनी है, यहाँ पर एनिमल्स और बर्ड्स के नेम्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे दिए हुए हैं, जैसे फिल इन द मिसिंग लेटर्स। तो यहाँ पे जो फिल करने हैं, जो लेटर मिस है, फिल इन द ब्लैंक स्पेसेस, इन ब्लैंक स्पेसेस को फिल करना है उनके करेक्ट लेटर के साथ, जिससे क्या बन जाए, कंप्लीट वर्ड बन जाए। जैसे यहाँ पे आ जाएगा DOG डॉग, CAT कैट, RAT रैट मीन्स चूहा, HEN हैन मीन्स मुर्गी, DUCK डक। फिर नेक्स्ट है सेक्शन बी, इसमें करना है मैच द वर्ड टू इट्स कैटेगरी। तो हमें ये जो वर्ड्स दिए हुए हैं इनको इनकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग मैच करना है। जैसे ड्रॉ अ लाइन टू मैच ईच वर्ड टू इट्स करेक्ट ग्रुप, ग्रुप कौन सा, या तो या वो एनिमल होंगे वो या फिर बर्ड होंगे, तो इनकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग इनको मैच करना है। जैसे स्पैरो क्या है, एक बर्ड है, तो स्पैरो चिड़िया क्या है, एक बर्ड है। हॉर्स क्या है, एक एनिमल है, तो उसको यहाँ पे मैच करना है। बफेलो क्या है, बफेलो भी क्या है, एक एनिमल है। क्रो क्या है, एक बर्ड है, तो इस तरह ये मैच हो जाएंगे। फिर सेक्शन सी में वर्ड अनस्क्रैम्बल करने हैं, मीन्स अनस्क्रैम्बल वर्ड दिए हुए हैं, उनको करेक्ट वर्ड बनाना है। जैसे GORF, तो ये आ जाएगा फ्रॉग, FROG फ्रॉग। फिर नेक्स्ट है WNAS, ये अनस्क्रैम्बल वर्ड है, इसका करेक्ट वर्ड बन जाएगा SWAN। फिर YEKNOD, ये आ जाएगा DONKEY डोंकी, डोंकी मीन्स गधा। तो इस तरह ये हो जाएगी हमारी वर्कशीट भी कंप्लीट। आप इसके नीचे यहाँ पे आंसर्स देख सकती हैं, और ये वर्कशीट हमारी कंप्लीट हो गई। दैट्स ऑल फॉर टुडेज लेसन। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स, पेरेंट्स, टीचर और ट्यूटर्स के साथ शेयर जरूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।